नस्ली बरादरी की वजारत और नेशनल इमरजेंसी मैनेजमेंट एजेंसी ने वीडियोज की सीरीज को बनाने के लिए मिलकर काम किया है ताकि हमारी बरादरियों को मालूम हो के मुख्तलिफ आफात और हंगामी हालात की तैयारी करने के लिए क्या करना है और जब इनसे वास्ता पड़े तो इनसे कैसे निबटना है हंगामी हालात किसी भी वक्त कहीं भी पेश आ सकते हैं इनमें जल्जले सैलाब तूफान सुनामी आग और आतिश फशानी सरगर्मी शामिल है जब कोई हंगामी सूरत हाल पैदा होती है तो सिविल डिफेंस या इमरजेंसी सर्विसेज उन लोगों की मदद करने में मसरूफ होंगी जिन्हें उनकी सबसे ज्यादा जरूरत है लिहाजा ये जरूरी है कि आपके पास अपनी और अपने खानदान की देखभाल करने का मंसूबा हो इस वीडियो में बताया गया है कि सुनामी आने की सूरत में क्या करना है सुनामी ताकतवर लहरों की एक सिलसिले का नाम है जिनमें शदीद तेज बहाव होता है सुनामी जल्जलों आतिश फिशां फटने लैंड स्लाइडिंग याता की साकिब गिरने से भी आ सकता है सुनामी हजारों किलोमीटर का फासला तय करते हुए और एक से दूसरा समंदर पार करते हुए 800 किलोमीटर फी घंटे तक की रफ्तार से हरकत कर सकता है आउट न्यूजीलैंड की सारी साहिली पट्टी सुनामी के खतरे से दो चार है सुनामी से वास्ता पड़ने से पहले ये मालूम करें कि क्या आपको उससे खतरा है ऐसा करने के लिए आप www.getready.govt.nz पर जाकर सुनामी इनखिला जोन के नक्शे देख सकते हैं वहाँ आपको एक इंटरेक्टिव मुल्क गैर सुनामी जोन का नक्शा मिलेगा यकीनी बनाए कि आपको मालूम हो कि कहाँ जाना है कत नजर इस बात से के आप घर पर हो काम पर, तातीलात पर या कहीं बाहर आपको बाकायदगी से अपनी सुनामी इनखिला वाक की मशक़ करनी चाहिए ये एक ऐसी वाक जो आप सुनामी इनखिला के उस रास्ते पर करते हैं जो आपको समंदर से दूर या ऊंची जमीन की जानब ले जाता है सुनामी के तीन मुख्तलिफ किस्म के इंतबाह हैं सरकारी कुदरती और गैर सरकारी जब सुनामी समंदर में बहुत दूर से शुरू होता है तो लोगों को इस बारे में मुतनबे करने के लिए ज्यादा वक्त होता है कि वो क्या इकदाम उठाएं लिहाजा एक सरकारी इंतबाह जारी किया जा सकता है ये इंतबाह इमरजेंसी मैनेजमेंट एजेंसी की वेबसाइट पर जारी किए जाएंगे और टीवी और रेडियो पर नशर किए जाएंगे एक हंगामी मोबाइल फोन अलर्ट भी भेजा जा सकता है किसी भी हंगामी इंतबाह में दिए गए मशवरे पर फौरी अमल करें इकदाम उठाने से पहले मज़ीद पैगाम का इंतजार ना करें बाज़ अवकात ये भी हो सकता है कि सुनामी बहुत जल्दी पहुंचने वाला हो और सरकारी इंतबाह के लिए वक्त ही ना हो कुदरती इंतबाह की अलामत को पहचानना और फौरी तौर पर इकदाम उठाना बहुत ज़रूरी है क़ुदरती इंतबाह उस वक्त नज़र आते हैं जब आप साहिल के करीब रहते हुए एक तवील या शदीद जलजला महसूस करें सतह समंदर में अचानक इजाफा या कमी देखें या समंदर से ऊंची गैर मामूली आवाज़ें सुने अगर आप इनमें से कोई कुदरती इंतबाह देखें तो अपना ग्रैप बैग पकड़ें और फौरी तौर पर इनखला करें अगर जलसला आए तो बैठ जाएं, ढांपे और रुकें और याद रखें कि अगर ये तवील या शदीद हो तो इनखिला करें जिसका मतलब है कि अगर जल्जला एक मिनट से ज्यादा तवील हो या जलसले के दौरान खड़ा होना मुश्किल हो तो या जितना मुमकिन हो सके समंदर से दूर चले जाए आपको दोस्तों आवाम बैन अवी मीडिया या इंटरनेट से भी एक इंतबाह मौसू हो सकता है इस तरह के इंतबाह को गैर सरकारी इंतबाह या गैर रस्मी इंतबाह कहा जाता है अगर इंतबाह काबिल एतमाद लगे तो इनखला करने पर गौर करें इनखला कर लेने के बाद इंतबाह की दुरुस्तगी की जांच पड़ताल करें बशर्ते बशरते इससे आपके इनखला की रफ्तार में कमी ना हो अगर सरकारी इंतबाह दस्तियाब हों तो उन्हें गैर रस्मी इंतबाह पर फौकीत दें सुनामी के बाद सिर्फ उस वक्त घर वापस जाएं जब आपको मतलब किया जाए कि वापस जाना महफूज है रेडियो सुने की आपने मुकामी सोल डिफेंस इमरजेंसी मैनेजमेंट ग्रुप को ऑनलाइन फॉलो करें क्योंकि उनके पास आपके इलाके से मुतलिक मालूम और हिदायत होंगी जलसला आने के बाद आपको मजीद झटकों की तो करनी चाहिए जिनसे एक और सुनामी पैदा हो सकता है इनखिला करने के लिए तैयार रहें और सुनामी या सुनामी के इंतबाह के बाद कम अज कम चौबीस घंटों तक साहिली पानी दरियाओं और समंदर के दहानों वाले इलाकों जहाँ मद्दोजर आता है और दरियाओं और नदी नालों से दूर रहें छोटी लहरें भी खतरनाक बहाव पैदा कर सकती हैं। आखिरी बात ये कि सुनामी से मुतासर इलाकों से दूर रहें क्योंकि आपको रेस्क्यू और दीगर हंगामी इकदाम के अमल में रुकावट बन सकते हैं और आपको सुनामी के सैलाब के बकिया असरात से भी खतरा का सामना हो सकता है किसी भी हंगामी सूरत हाल के बाद सिविल डिफेंस और हंगामी खिदमत का मशवरा सुने और ऐसा कुछ ना करें जिससे आपकी हिफाजत को खतरा लाक होने का खदशा हो या आपकी इमलाक को मजीद नुकसान पहुंचने का इम्कान हो अगर हो सके तो अपने पड़ोसियों को चेक करना और दूसरों की मदद करना याद रखें खासतौर पर वो लोग जिन्हें इजाफी मदद की जरूरत हो सकती है अपनी इंश्योरेंस का बायदगी से जायजा लेना यकीनी बनाए आपके घर और सामान के लिए इंश्योरेंस कवर होना जरूरी है ताकि आपको किसी आफत में नुकसान पहुंचने की सूरत में आपको अपनी जिंदगी मामूल पर वापस लाने में मदद मिल सके आपके पास इंश्योरेंस ना होने की सूरत में हालात को मामूल पर लाने में ज्यादा वक्त लगेगा और इस दौरान आप और आपके घर आने के लिए मजीद मुश्किल पैदा हो सकती है अगर आपके घर को नुकसान पहुँचा है तो जितनी जल्दी मुमकिन हो अपनी इंश्योरेंस कंपनी से रोक करें अगर आप किराएदार हैं तो अपने मालिक मकान और अपने सामान की इंश्योरेंस कंपनी से ऐसी करें हंगामी हालात की तैयारी और उनसे निपटने के बारे में मजीद मालूम के लिए डब्ल्यू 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 डॉट गेट रेडी डॉट पर जाएं। याद रखें अगर आपको हंगामी सूरत हाल में सरकारी खदमात से रबता करने की जरूरत हो और जुबान के सिलसिले में मदद की जरूरत हो तो आप एक मुतरजिम की दरख्वास्त कर सकते हैं